तो ये है 2022 का सबसे लेटेस्ट न्यू मॉडल जैसे भी। तो इसमें मिलता है आपको 5 कमाल के नए फीचर। लेकिन उससे पहले अगर आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो आप जिस किसी को भी सबसे ज़्यादा पसंद करते हो वो आज आपसे मिल सकता है, और अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो वो आपसे दूर भी जा सकता है। तो सबसे पहले आप इसका लुक देख सकते हो, काफ़ी कमाल का है और काफ़ी छोटा लग रहा है, और ये 4x4 भी है। और इसके अंदर हमें मिलता है एक पंखा, एसी के कंट्रोल्स और ये 4 स्पीकर विथ म्यूजिक कंट्रोल के साथ, और बाकी सारे यहाँ पे कंट्रोल्स दिए हुए हैं जैसा कि आप लोग भी देख सकते हो। तो अब मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुशहाल रहिए, अपना ध्यान रखिए।